आपके शरीर को अधिक ठंड लगती है, आपका बीपी लो रहता है, चेस्ट के अंदर कफ की समस्या आपको अधिक रहती है, तो आपको सूर्य भेदन प्राणायाम का अभ्यास करना चाहिए। हर रोज़ खाली पेट 10 से 15 मिनट आपको इसका अभ्यास करना है। इसका अनुपात जो रहता है वो रहता है 1:2। यदि आप 10 सेकंड के अंदर इनहेल करेंगे तो 20 सेकंड के अंदर आपको एक्सहेल करना है। किसी भी एक आसन में बैठ जाइएगा, अपनी स्पाइन को स्ट्रेट रखिएगा और लेफ्ट नथुने से अपने लेफ्ट नोज को बंद कीजिएगा और राइट से इनहेल कीजिएगा और लेफ्ट से छोड़ दीजिएगा श्वास को। दस से 15 मिनट आप इसका रेगुलर अभ्यास करें तो बहुत से परिवर्तन आपके शरीर के अंदर देखने को मिलेंगे।